एम अब्दुल्ला इलेक्ट्रॉनिक्स में ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बड़े अच्छे रेट आ गए हैं। हायर कंपनी ने हर साइज़ में तकरीबन 8 से 10,000 रुपया डिस्काउंट जो है दे दिया है। अगर सर्दियों का सीज़न आ रहा है, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की डिमांड बढ़ जाएगी, तो अभी मौका है, अच्छे रेट पे इसको बाय कर लें। इसको हासिल करने के लिए हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ भी जो है न्यू अपडेटेड रेट मौजूद हैं। या ऐसे इंस्टॉलमेंट पे लेना चाहें तो 15,000 रुपया दें, 20,000 रुपया दें, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन अपने घर ले जाएं। नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें या हमारी ब्रांचेस विजिट करें या हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जितने हैं उनको फॉलो करें। शुक्रिया।